तो एस के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से। तो मेरे सामने देखिए 4.1 का होम थिएटर रखा हुआ है। होम थिएटर रखा हुआ है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें एक साइड चल रही है, एक साइड नहीं चल रही। मतलब इसमें दो स्पीकर चल रहे हैं, दो नहीं चल रहे। तो आपको करके बताऊंगा क्या करना है। ठीक, तो मैं आपको इसको खोल के दिखा दूँगा कि मैंने पेज तो खोल रखे हैं। मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसको मैंने ऑन किया, देखिए इसमें आवाज़ आ रही है। देखिए तो इस साइड पे नहीं आ रही, सफ़ेद वाली पे। देखिए यहाँ मतलब इन दो साइड पर आ रही है। एक बार अच्छे से दिखा दो, देखिए मैं, आप देख लीजिए। मतलब देखिए आउटपुट की मेरी ये 4 हैं, तो दो एक साइड की रहते, दो एक साइड की। लाल वाले पे आ रही है और इस पर सफ़ेद वाले पे नहीं आ रही किसी तरह से। तो हमें देखना है, करना क्या है इसमें, ओपन करके देखना है प्रॉब्लम क्या है इसमें। ओपन करके सबसे पहले हम वोल्टेज चेक करेंगे। मेन चीज़ हमारी वोल्टेज ही होती है। मैं कैमरा थोड़ा सा पीछे कर देता हूँ, आपको वोल्टेज एक बार दिखा देता हूँ। या मैं देखिए मल्टीमीटर को यहाँ रख देता हूँ जिससे कि आपको दिख जाए। दिख रहा होगा आपको, थोड़ा मल्टीमीटर रखने में प्रॉब्लम हो रही है। तो मल्टीमीटर मैंने रख दिया। यहाँ पे मैं वोल्टेज चेक करता हूँ। इसको बीच वाले को मैं न्यूट्रल पे रखूँगा। ठीक है, वो वोल्टेज बराबर आ रही है क्योंकि इसकी देखिए मैं आपको एक बार जूम करके दिखा देता हूँ थोड़ा सा। देख लीजिए, मैं मीटर को एक तरफ रख देता हूँ पहले, थोड़ा सा देख लीजिए जूम करके। ये 4.1 का है होम थिएटर का बोर्ड। तो इसमें होता क्या है, जो हमारी देखिए एक बार देख लीजिए, जो इधर की दो आईसी होती हैं, फर्स्ट और सेकंड नंबर की, देख लिए ये एक ये वाली आईसी और एक ये वाली आईसी स्पीकर की होती है, लेफ्ट और राइट की। और ये जो दो होती हैं सीरीज में लगी रहती है, ये हमारी बेस की होती हैं। तो इनका ब्रिज सर्किट बना रहता है, ब्रिज सर्किट बन के ये बेस के लिए चलती है। तो ये वाली साइड चल रही है, ये नहीं चल रही, ये वाली साइड। मतलब देखिए यहाँ से ये वाली आ रही है पहले वाली, तो पहले का सेक्शन यहाँ पे आ रहा है इसका, ये वाला। तो मैं इसको बोर्ड को ओपन करके देखता हूँ अब तो प्रॉब्लम क्या है। तो भी होम थिएटर ऑन है, चाहे तो आप ऑफ कर सकते हैं, मैंने ऑफ कर दिया। ठीक है, तो मैं इसको देखता हूँ। इस वाली सेक्शन पर आवाज़ नहीं आ रही। तो एक बार आप अच्छे से देख लीजिए, यहाँ पे कुछ ब्लैक ब्लैक सा नज़र आ रहा है। देख लीजिए आईसी भस्ट हुई है। अब मैं कुछ कहने की जिम्मेदारी वो ही नहीं है, गुंजाइश आप सीधे आईसी चेंज कर सकते हैं। पहले मैं इसको एक बार खोल लेता हूँ यहाँ पे। तो काफ़ी टाइट हो रहा है, तो इसको हम बड़े पेचकस की सहायता से खोलेंगे। पहले देख लेंगे आईसी बढ़ना है या कुछ और प्रॉब्लम है, काला वैसे हो रहा है। तो ये देख लिया हमने, हटा लिया। ज़्यादातर TDA 2030 आईसी का यूज़ करते हैं सब, तो इस आईसी को मैं निकाल लूँगा। ये बर्न हो रही है, मतलब ये जली हुई है। सोल्डिंग करनी तो आप पर आती ही होगी, देखिए आप इतना कुछ करते हैं तो। लेकिन मैं इसकी यहाँ पे इसको पहले डिसोल्ड कर लूँगा। जिससे कि आईसी अपने आप ही नीचे की तरफ आ जाए। ठीक है, तो आईसी निकल गई। तो देख लीजिए मैंने आईसी निकाल दी, आपके सामने है आईसी। फुकरी है, देखिए कितनी बुरी तरह से जली हुई है। इसका नंबर भी TDA 2030 है। तो मैं इसकी जगह 20 देखिए पिन, कुछ इस पर पिन लगे हुई भी हैं, मतलब जो इसमें से फूकी हुई पिन है यहाँ पे भी लगी हुई हैं। तो करना क्या है हमें, अब यहाँ से पिन से पकड़ लेनी है, पिन आउट कर लेनी है इनको यहाँ से, जितनी भी पिन है ये बाकी। ठीक है, तो यहाँ से सोल्डिंग सफ़ा कर लेंगे अच्छे से। देख लीजिए यहाँ पे TDA 2030 आईसी हम डाल लेंगे। वीडियो में दोस्तों स्किप नहीं करते प्लीज़। मेरे दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लो, जिससे कि मेरे हर एक वीडियो आपको लेटेस्ट सबसे पहले मिलती रहे।
क्योंकि मैं बहुत अच्छी वीडियो डालता हूँ होम थिएटर, हर चीज़ से रिलेटेड डालता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स से, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स से होना चाहिए। मैं वीडियो स्किप नहीं करता। और दोस्तों अगर कोई बाहर का नॉइस वगैरह है तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे क्लियरली हो गया। तो थोड़ा हमें इसके पीछे की तरफ देखिए, मैं ये नई आईसी है, इस पर भी थोड़ा लगा हुआ है सब इससे, तो देख लीजिए आप, बिल्कुल नई आईसी है TDA 2030। तो TDA 2030 ही लगानी है आपको। इस पर थोड़ा सा हल्का सा एक कंपोनेंट का पेस्ट आता है, वो लगाना होगा। एक इस तरह का कंपोनेंट पेस्ट होता है, इस पर पीछे की तरफ लगा देना है, ज़्यादा नहीं लगाना, हल्का सा लगा देना है। और इसको पेस्ट को इस तरफ रख देता हूँ मैं। तो अब देखिए मुझे कैसे लगाना है बोर्ड में ये आईसी, आप एक बार अच्छे से देखना। तो बोर्ड में लगाया मैंने आईसी, इसको पेज से ऐसे ही कस देना है। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, मतलब बिल्कुल कैड़ा कस देना है। यहाँ पे इसकी सेटिंग अच्छे से बिठानी है। आपने जैसे खोला था बिल्कुल ऐसे ही से कस देंगे। सोल्डिंग करेंगे, फिर चेक करेंगे। अगर नहीं चलता है ये आईसी, एक बात बताऊँ आपको, नई भी कभी कभार ख़राब निकल जाती है। ऐसा मत सोचिए कि नई ख़राब नहीं निकलती, वजन नई भी ख़राब निकल जाती है। ऐसे तो मेरी ये रखी थी मैंने, क्यों लगा के देखी थी, और क्या पता है सही है और नहीं है, जो भी आप चेक कर लेंगे। एक बार ऑन करते हैं सेट को। ठीक है, यहाँ इसे लगा लिया और मैं यहाँ पे से सफा भी कर लिया। तो एक बार सेट ऑन किया मैंने, तो यहाँ पे मैं एक बार चेक करता हूँ पहले। तो देखिए सफ़ेद वाली को ऑडियो आ गई है, चारों पे आ गया, मतलब 4 आउटपुट पे हमारी ऑडियो आ गई क्लियरली, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो दोस्तों आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। मैं देखिए आईसी खराब थी, यहाँ पर आईसी चेंज कर दिया, हम इसको ऐसे ही दोबारा से पैक कर देंगे जैसे हमने खोला था। तो दोस्तों देखिए मैंने बिल्कुल ठीक कर लिया आपके सामने। तो हम इसको ऐसे ही पैक कर लेंगे, अब पेच वेच लगा लेंगे, तो मैं आपको वैसे दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो क्लियरली मेरा होम थिएटर यहाँ पे ठीक हो गया। ठीक है, तो इसकी दोनों साइड चल चुकी हैं, देख लीजिए, देखिए चारों साइड चल रही हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों। कुछ अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना, और मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू, टाटा बाय बाय। अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वो भी अब ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकें। थैंक यू।